आप लोग आंखों से देख लो ये वीडियो में क्या क्या होगा। वो टेक्नोलॉजी कितना आगे जा चुका है, ये वीडियो देखकर आपको ज़रूर पता चलेगा। वो कितना अच्छा मिनी ट्रक है ना, उसके साथ एक जेसीबी है। अभी देख लो ये जेसीबी रेल जैसा काम करेगा। वाह कितना पावरफुल है, देख लो। वाह अभी ट्रक आएगा, लोड होगा अभी। वाह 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 अभी जाके अनलोड होगा, देख लो। वाह